my dear lovely kids, how are you all? I hope you all are good. Okay, now welcome in your brain game class. So this is one more quiz for you. आप लोग के लिए एक और quiz. So आप लोग enjoy करते हो quiz बेटा? मज़ा आता है आप सबको? आता होगा है ना? चलो आज हम लोग फिर से स्टार्ट करते हैं. Now let's start, okay? Now the first question is, the question is, find the number that replaces the question mark. Listen carefully. Find the number that replaces the question mark. So all of you, look at the question very carefully. एंड ऑप्शंस टू, बहुत ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िए, सुनिए और उसके ऑप्शंस भी देखिए. ऑप्शंस आर ए 8, बी 7, सी 5 एंड डी 0. ओके, सो नाउ लुक एट द क्वेश्चन, टेल मी द आंसर. It's very easy. You have to apply addition or multiplication. Which one? Yes, you have to calculate it and match it with options. इसको calculate करिए आप और जो options आपके दिए हैं उससे आप match करिए कि which one is correct, कि कौन सा answer आपका correct आ रहा है. Okay? Addition or multiplication, which one? Yes, tick tick 5, tick tick 4, tick tick 3, tick tick 2 and tick tick 1, and the correct answer is 8. How? It's multiplication. Okay, 2 ones are 2. Okay, oh sorry, 2 2's are 4, 2 2's are 4 and then 4 2's are 8. Simple. Okay, understood beta? Okay, now next question is, oh no, 2 into 2 is equal to 4 and 4 into 2 is equal to 8. Okay. Oh. Now next question is, it's very easy beta. Group the given figures into 3 classes using each figure only once. Now see here. Sorry, group the given figures into 3 classes using each figure only once. आपको इसमें क्या क्या दिया हुआ है देखिए, you have see here. You have to see here. It's orange, flower, then guava, rose, capsicum, cauliflower, banana, potato and flour. Okay, so children, you have to make different groups of their things. There are numbers written below. ठीक है, आपको जो pictures दी हुई हैं उनको उनके groups बनाने हैं और उनके number नीचे लिखे हुए हैं. The things observed and think which element should be in one group. और आपको सोचना है कि कौन कौन से एलिमेंट आपके एक ही ग्रुप में आएंगे. Now see it very carefully. There is, आपको 3 ग्रुप्स बनाने हैं. How many groups? 3 groups. ठीक है, उस ग्रुप में आपको अलग अलग चीज़ें रखनी हैं. वो ग्रुप कौन कौन से बनेंगे, यू हैव टू सर्च इट आउट.
वो आपको ढूंढना है, ठीक है। सो द फिगर, फिगर के नीचे देखें बेटा, नंबर्स आर देयर, ओके। नाउ यू हैव टू मेंशन नंबर, लाइक ऑप्शंस आर 1, 7, 8, 249, 356। नाउ ऑप्शन बी इज 179, 234, 568। नाउ ऑप्शन, नेक्स्ट ऑप्शन इज 137, 246, 589। लास्ट ऑप्शन इज 137, 249, 568। बेटा ये नंबर्स लिखे हैं कौन से, जो आपकी फिगर के नीचे दिए हुए हैं। तो आपको 3 ग्रुप्स बनाने हैं और जिसमें सेम सेम मटेरियल आपको डालना है। तो बस इससे ज़्यादा हिंट अब हम आपको नहीं दे सकते। सो ऑल ऑफ यू सर्च इट आउट, डू इट विथ फुल कॉन्सेंट्रेशन। इट्स वेरी ईजी एंड वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। यस, टिक टिक 5, टिक टिक 4, टिक टिक 3, टिक टिक 2 and tick tick, yes anyone, and tick tick 1, and the answer is D. How means kaise? See, 1, 3, and 7. Number 1 is orange, 3 is guava, and 7 is banana. So same category. Now second option is flowers, 2, 4, and 9, one group. Now third is 5, 6, and 8, one group. One is 3 vegetables, 3 fruits, and 3 flowers are there. Simple, simple na? Okay. Now next question. Oh, very easy. The weight of a basketball is measured in, yes, class 2nd and 3rd. It is very simple question. Units are given to you in the options. You have to simple tell that football will be measured in which unit. Football ko agar hame measure karna hoga beta, to hum kis unit mein karenge? Liter, kilometer, gram and centimeter. Which one? Very simple answer is there. Aap sabne unit padhi hai na beta? स्टार्टिंग में मीटर, सेंटीमीटर चेंज करना, वो सारी चीज़ें, किसी चीज़ को किस में हम मेज़र करते हैं, लिक्विड को हम किस में मेज़र करते हैं, ऑल ऑफ यू नो, आई थिंक आप सबको पता होगा, क्लास 2nd and 3rd स्टूडेंट्स। सो टेल मी द वेट ऑफ अ बास्केटबॉल इज मेजर्ड इन, यस, द वेट ऑफ अ बास्केटबॉल, बास्केटबॉल का वेट को, उसके वजन को हम किस यूनिट में मेजर करेंगे, हम क्या लिखेंगे, कितने किलोग्राम है, किलोमीटर है, लीटर है, सेंटीमीटर है, ग्राम है, क्या हम लिखेंगे? टेल मी द करेक्ट यूनिट। यस, टिक टिक 5, टिक टिक 4, टिक टिक 3, टिक टिक 2, एंड टिक टिक 1, एंड करेक्ट आंसर इज बी, इट्स ग्राम। करेक्ट आंसर इज बी, इट्स ग्राम। ओके, अंडरस्टूड? ओके, अंडरस्टूड ना? चलिए, गुड। Now the next question is,
Which of the following words cannot be formed from the letters of the given word commentator? I repeat my question. Which of the following words cannot be formed from the letters of the given word commentator? इसमें क्वेश्चन है आपका कि कौन सा वर्ड फॉर्म नहीं होगा जो कि लेटर्स दिए गए हैं वर्ड कमेंटेटर में. ठीक है, अंडरस्टूड? आपको बताना है बेटा. नीचे ऑप्शंस आर देयर, तो लिसन फर्स्टली. लिसन ऑप्शंस: ए मोमेंट, बी कॉमन, सी टार्ट एंड डी कॉस्मॉस. ठीक है, दीज आर योर ऑप्शंस. ये आपके ऑप्शंस है. नाउ यू हैव टू टेल दैट कि कौन सा ऐसा वर्ड है इन चारों में से जो कि जो ये वर्ड कमेंटेटर दिया हुआ है उससे फॉर्म नहीं हो सकता, उसके लेटर्स उसमें मैच नहीं करते. तो विच वन इज मोमेंट, ए या बी कॉमन या सी टार्ट या डी कॉस्मॉस? विच वन? यस, यस चिल्ड्रन, इन दिस क्वेश्चन अ वर्ड इज गिवन टू यू. यू हैव टू टेल दैट विच वर्ड इन द ऑप्शन विल नॉट बी फॉर्म्ड बाय द वर्ड कमेंटेटर. आपको ऑप्शंस में से जो वर्ड दिए हुए हैं ऑप्शन में, आपको उसमें से बताना है कि कौन सा ऐसा वर्ड है जो कमेंटेटर वर्ड से नहीं बन सकता. यस, टिक टिक फाइव, टिक टिक फोर, टिक टिक थ्री, टिक टिक टू एंड टिक टिक वन, एंड द आंसर इज कॉस्मॉस. देखिए, सी है, ओ है, एस नहीं है, एम है, ओ है, एस नहीं है. ठीक है, मोमेंट में देखिए एम ओ एम ई एन टी, ऑल वर्ड्स आर देयर, ऑल अल्फाबेट्स आर देयर. ठीक है, एम ओ एम ई एन टी. ठीक है, ना सी, बी ऑप्शन कॉमन, सी ओ डबल एम ओ एन. क्लियर, टार्ट, टी ए आर टी, टार्ट. ओके, क्लियर. ना कॉस्मॉस, सी ओ इज देयर, एस इज मिसिंग, only s is missing. okay, so option is answer is d. okay, understood? now next question is very simple. now class lkg ukg nursery, yes, pre primary section, how many circles are there in the given figure? कितने सर्कल्स हैं इस फिगर में? इट्स वेरी इजी, काउंट एंड टेल. काउंट इट वेरी प्रॉपरली, टेक योर टाइम, नो प्रॉब्लम, स्टार्ट काउंटिंग. हाउ मेनी सर्कल्स आर देयर इन द गिवन फिगर? वेरी इजी क्वेश्चन. यू हैव टू जस्ट द नंबर ऑफ द सर्कल्स इन द फिगर. Yes, pre-primary, very easy. Start counting. How many circles are there in this figure? Yes. Anyone? Fast, very fast, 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 fast. Yes. Now tick, tick, five. Tick, tick, four. Tick, tick, four. Tick tick three, tick tick two, and tick tick one. Yes, and the correct answer is C, 15. Start counting. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 and 15. So how many circles are there? 15. Okay, now next question for you is, yes, what is the next figure in the given figure pattern? आपको जो पैटर्न दिया गया है बेटा, अब आपको बताना है कि कौन सी आपकी नेक्स्ट फिगर होगी. सो चिल्ड्रन, इन दिस क्वेश्चन ट्राई टू अंडरस्टैंड द पैटर्न एंड आंसर द क्वेश्चन. दिस इज लिटिल डिफिकल्ट, नो नॉट लिटिल डिफिकल्ट, बट डू इट केयरफुली. ओके, सो डू इट केयरफुली. Now, see the pattern. Yes. Which one is correct? Yes, tell me, beta. Which one is correct? Answer is very simple. Match it. Match kariye jaldi jaldi. Yes. Yes, anyone? Tick, tick, five, tick, tick, four, tick, tick, three, tick, tick, yes, tick, tick, three, tick, tick, two, tick, tick. Yes, anyone, very fast in the tick, tick, one, and the answer is D. Take it now. 1, 2, 3, 4. Then here start again. 1, 2, 3, 4. And here start again. 1, 2 and 3. So in number 3 is this one. So your answer is D. Okay? Correct, आपने देखा बेटा स्माइली, ठीक है, उसका पैटर्न. Now so the answer is D. Okay. Now next question is, wow, so the if earth is called sky, sky is called water, water is called light, and light is called air, then if someone is thirsty, what would he drink? Your options are A, light, B, air, C, sky, D, water. So I repeat my question. If earth is called sky, sky is called water, water is called light, and light is called air, then if someone is thirsty, what would he drink? Thirsty means pyaasa. Agar koi pyaasa hai, to wo kya piyega? Children, in the previous quiz you have done this type of question na. Hum log pehli wali quiz mein bhi is tarah ka ek question kar chuke hain na. So I hope this time it will be easier for you. So read the question very carefully and answer. Options are A, light, B, air, C, sky, and D, water.
अगर किसी को प्यास लगी है तो वो क्या पिएगा? तो सपोज दिस इज इमेजिनेशन बेस्ड क्वेश्चन, आपको इमेजिन करना है अगर इफ अर्थ इज कॉल्ड स्काई, अगर अर्थ को हम क्या बोलते हैं स्काई, स्काई इज कॉल्ड वाटर, तो स्काई इज कॉल्ड वाटर एंड वाटर इज कॉल्ड लाइट एंड लाइट इज कॉल्ड एयर। अगर ये ऑप्शंस हमने चेंज, नेम्स हमने चेंज कर दिए, सो टेल मी कि समवन इज थर्स्टी तो व्हाट वुड ही ड्रिंक, अगर कोई प्यासा है तो वो क्या चीज पिएगा। यस एनीवन? यस यस ट्राई, कोशिश करिए, आंसर इज वेरी इजी, है ना? इन प्रीवियस क्विज यू हैव डन दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन, प्रीवियस क्विज में आप इस तरह का क्वेश्चन कर चुके हैं, दैट आई एक्सप्लेन यू, देन टेल मी व्हाट इज द करेक्ट आंसर। टिक टिक फाइव, टिक टिक फोर, टिक टिक थ्री, टिक टिक टू, यस एनीवन, एंड टिक टिक वन, एंड द करेक्ट आंसर इज ए लाइट। ओके नाउ सी हियर, अर्थ इज कॉल्ड स्काई, अर्थ क्या कहला रही है स्काई, स्काई क्या कहला रहा है वाटर, और वाटर क्या कहला रहा है लाइट, वाटर इज कॉल्ड लाइट एंड लाइट इज कॉल्ड एयर। तो जब किसी को प्यास लगती है तो उसको क्या पीना होता है, वाटर, तो वाटर इज कॉल्ड लाइट, तो इफ समवन इज थर्स्टी व्हाट वुड ही ड्रिंक, सो करेक्ट आंसर इज लाइट। ओके ओके नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ओ अरेंज द फॉलोइंग वर्ड्स अकॉर्डिंग टू डिक्शनरी अरेंजमेंट। ओके आप लोग को पता है व्हाट इज डिक्शनरी, डिक्शनरी क्या है? डिक्शनरी बेटा उसको कहते हैं जो उसमें सारे मीनिंग्स, वर्ड मीनिंग्स उसमें होते हैं। जैसे अगर आपको किसी वर्ड का मीनिंग नहीं समझ आ रहा है तो यू हैव टू यूज़ डिक्शनरी। आप क्या यूज़ करेंगे, डिक्शनरी का यूज़ करेंगे। बट नाउ डेज देयर आर मोबाइल, ठीक है, वहाँ मोबाइल है आजकल के दिनों में, तो एवरीथिंग इज इन गूगल बाबा, ओके एंड यूट्यूब, सारी चीज़ें हमको उस पर मिल जाती हैं, तो हमको डिक्शनरी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बट पहले हम लोग के पास एज सच ऐसी कोई भी चीज़ नहीं थी, देयर इज़ नो मोबाइल, नो गूगल बाबा, नो यूट्यूब, तो हम लोग कैसे देखते थे मीनिंग्स, डिक्शनरी में, ठीक है। और वन थिंग मोर, डिक्शनरी में बेटा क्या होता है कि हर चीज़ अल्फ़ाबेटिकली चलती है, ठीक है। जैसे अगर हमको देखना है, मान लीजिए हमें देखना है एरो कि व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ एरो, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम सबसे पहले डिक्शनरी में ए लेटर खोजेंगे, ठीक है। ए लेटर को हमने सर्च किया, ए के बाद क्या आता है आर, ए डबल आर ओ डब्ल्यू, एरो, ठीक है। ए के बाद आया आर, ठीक है। अब आप देखोगे कि ए के बाद आर कहाँ पर आ रहा है, ठीक है, और कहाँ पर देखोगे, सबसे जैसे जब आप पेज टर्न करोगे बेटा तो एकदम ऊपर की साइड पर उसमें लेटर लिखे रहते हैं। आपको मीनिंग्स में आप बाद में खोजोगे, पहले आप सबसे पहले क्या करोगे, सबसे पहले आप जो ऐसे ही पेज ओपन करोगे उसकी साइट में लिखा रहता है कि किस लेटर से स्टार्ट वर्ड्स इस पेज पर दिए हुए हैं, ठीक है। तो आपने देखा ए आ गया, आर आ गया, ए और आर आपको मिल गया। अब आप क्या कोशिश करोगे कि थर्ड लेटर उसका देखो, तो ए डबल आर आ गया। अब आप देखो कि थर्ड लेटर कहाँ पर, ए डबल आर कहाँ पर सबसे ऊपर लिखा हुआ है, ठीक है। जब आपने देख लिया कि ए डबल आर लिख आपको मिल गया, अब आप उसमें नीचे सर्च करना शुरू करोगे कि ए डबल आर ओ, अब उसमें भी क्या होगा बेटा, जैसे ए डबल आर ए वाला कोई वर्ड होगा तो पहले वो दिखेगा आपको, फिर बी वाला दिखेगा, फिर सी वाला दिखेगा, ऐसे आपको ये धीरे धीरे आगे, मतलब टोटल अल्फाबेटिकली होते हैं, ठीक है।
जैसे आपने ए डबल आर देख लिया, अब ए डबल आर ओ डब्लू आपको देखना है। तो ओ डब्लू देखने के लिए पहले अगर कोई वर्ड ऐसा होता है जिसमें ए डबल आर ए आता है तो पहले आपको वो वाले वर्ड्स देखेंगे, फिर आपको दिखेंगे ए डबल आर बी अगर किसी में आता है तो पहले वो वाले वर्ड्स आपको दिखेंगे, ठीक है। तो टोटल अल्फाबेटिकली जो है डिक्शनरी चलती है आपकी, ठीक है। तो उसी हिसाब से आपको इसमें बताना है, अरेंज द फॉलोइंग वर्ड्स अकॉर्डिंग टू डिक्शनरी अरेंजमेंट, ओके। आपको डिक्शनरी के अकॉर्डिंग आपको इसे अरेंज करना है, ठीक है। इसमें क्या आपको नहीं समझ आ रहा वो मैं बताऊं? अच्छा, इसमें आपको क्या करना है, ये पांचों वर्ड्स दिए हुए हैं और ठीक है, इन पांचों को आपको अरेंज करना है। ओके, अब आपको इसे क्या करना है बेटा, अल्फाबेटिकली ऑर्डर में अरेंज करना है। सो देखिए कैसे, हियर ई पी आई ये सेम इन ऑल द ऑप्शंस, ठीक है। ई पी आई सेम है पांचों ऑप्शंस पे ना। नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट लेटर इज इन फर्स्ट इट्स टी, राइट हियर टी, देन एस, ओके, देन जी, टी आई एल, ओके। आपने देखा 1 2 3 4 5, अच्छा। अब आपको इसको कैसे अरेंज करना है, अब आपको अरेंज करना है कि अब आप इसमें से देखेंगे कि विच वन इज फर्स्ट, सबसे पहले अल्फाबेटिकली ऑर्डर में कौन सा लेटर आता है, दैट वन इज जी, जी आता है ना। नाउ सी इन विच ऑप्शन जी इज देयर इन नंबर फोर्थ, ठीक है, नंबर फोर में किस ऑप्शन में जी है, तो ई पी आई टी, नो ई पी आई एस, नो ई पी आई जी, ई पी आई जी इट्स मीन्स आपका पहला क्या हुआ, नंबर थ्री, सॉरी कि पहला क्या हुआ आपका नंबर थ्री, ओके, तो यू राइट हियर नंबर थ्री। नाउ अब आप देखेंगे कि एस जी के बाद क्या आता है, वॉट कम्स आफ्टर जी, मतलब बाद में, इन द सेंस कि ये जो सीरीज दी हुई है इसमें अब आप देखोगे कि विच वन इज नेक्स्ट, ठीक है। तो जी एच आई जे के एल, नाउ नेक्स्ट लेटर इज एल, सो नाउ स्टार्ट विच वन इज नेक्स्ट, ई पी आई टी, ई पी आई एस, ई पी आई जी, ई पी आई टी, ई पी आई एल, सो इन नंबर फाइव, तो राइट हियर नंबर फाइव। नाउ ए बी सी डी ई एफ जी एच आई जे के एल एम एन ओ पी क्यू आर एस, अब क्या आया आपका एस। अब आप देखोगे बेटा कि फोर्थ नंबर पे एस किस वाले में है, तो ई पी आई टी, ई पी आई एस, तो राइट हियर नंबर टू, ओके। नाउ पी क्यू आर एस, देन नेक्स्ट वन इज टी, तो ई पी आई टी, और टी दो में था ना बेटा, ई पी आई टी। अब वन में भी टी है और फोर्थ में नंबर में भी टी है, दोनों में टी सेम पोजीशन में है। अब हम इसके बाद देखेंगे कि पहले ए आता है कि पहले ओ आता है, पहले ए आता है, तो नाउ द नंबर वन इज हेयर, ओके। नाउ पी क्यू आर एस टी यू वी डब्लू, अच्छा सॉरी, हाँ टी इज़ द लास्ट, तो टी अब दोनों में था ना, तो आपने देख लिया ए आया और उसके बाद टी में ओ आया, तो नंबर फोर, तो 3 5 2 1 4, तो योर करेक्ट आंसर इज सी, 3 5 2 1 4, अंडरस्टूड, क्लियर, ओके। अब आप लोग डिक्शनरी भी बेटा देखना स्टार्ट करोगे, ठीक है। अभी आप लोग देखना सीखो कि कैसे, आप अपने पेरेंट्स से पूछिए, आपसे पेरेंट्स टू हेल्प यू, ओके, वो आपको हेल्प करें आपको डिक्शनरी देखना सिखाने में, ठीक है। सो नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, इफ द गिवन क्लॉक इज 45 मिनट स्लो, देन द करेक्ट टाइम, देन द करेक्ट टाइम आफ्टर हाफ एन आवर विल बी,
What? I repeat my question. If the given clock is 45 minutes slow, then the correct time after half an hour will be. अगर आपकी क्लॉक 45 मिनट्स स्लो है देन तो आपका करेक्ट टाइम हाफ एन आवर बाद क्या होगा. ओके, अंडरस्टूड द क्वेश्चन. सपोज आप सेकंड थर्ड, आप लोग को बेटा सबको क्लॉक देखना आता होगा, वॉच देखना आता होगा, है ना. सो नाउ टेल मी, इफ योर क्लॉक इज 45 मिनट्स स्लो, अगर आपकी क्लॉक 45 मिनट स्लो है तो जैसे इस वक्त इन दिस क्लॉक टाइमिंग इज 5:15. ओके, 5:15. सो अब अगर आपकी 45 मिनट स्लो है तो 45 मिनट्स कहाँ पे होगा, 10, 20, 30, 40 एंड ये 45. ठीक है, तो इट्स मीन्स अब आप ये सोचो. ठीक है, इतना हिंट मैंने आपको दिया, तो देन द करेक्ट टाइम आफ्टर हाफ एन आवर विल बी, तो हाफ एन आवर बाद आपका करेक्ट टाइम क्या होगा. ओके, मैंने आपको इतना हिंट दे दिया है बेटा कि अगर 45 मिनट स्लो है तो वो कहाँ पर आपका जाके टाइम होगा. अब आपको बस इतना बताना है कि हाफ एन आवर बाद कितना टाइम होगा. सो टिक टिक, 5, टिक टिक 4, टिक टिक 3, टिक टिक 2 एंड टिक टिक, टिक टिक 1 एंड द करेक्ट आंसर इज 6:30. इट्स बी. ठीक है, कैसे देखो बेटा, 10, 20, 30, 40 और 5, 45 मिनट्स हो गए. आपने देखा क्लॉक में हमेशा कितना 5 मिनट का 5 उसका डिफरेंस रहता है, तो 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. ठीक है, 45 मिनट्स हो गए और 45 मिनट आपकी क्लॉक स्लो है तो टाइम इज 6 o'clock. ठीक है, यानी कि अभी क्या बज रहा है, अभी 6 o'clock, 6 बज रहा है. तो देन द करेक्ट टाइम आफ्टर हाफ एन आवर विल बी, तो अगर अभी 6 बज रहा है तो हाफ एन आवर बाद कितना टाइम होगा, विल बी 6:30. तो हाफ एन आवर कितना हुआ, 5, 10, 15, 30, 35 एंड 30. अच्छा, एक आवर में कितने मिनट्स होते हैं, हाउ मेनी मिनट्स आर देयर इन वन आवर, हाउ मेनी मिनट्स देयर आर 60 मिनट्स इन वन आवर. ठीक है, एक आवर में आपके पास 60 मिनट्स होते हैं, तो देन हाफ एन आवर यू हैव 30 मिनट्स, तो आधे घंटे में कितने मिनट्स होंगे, 30 मिनट्स होंगे. सो तो द करेक्ट आंसर इज बी 6:30. अंडरस्टूड बेटा. ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज the last question. The vanilla cake is larger than the coconut cake. The chocolate cake is larger than the vanilla cake, but smaller than the mango cake. Which of the following is the correct order of cakes from the largest to the smallest? Question is this. कि हमारे पास क्या है, केक है, वनीला केक इज लार्जर देन द कोकोनट केक. ओके, तो हमने देखा कि वनीला केक इज लार्जर देन द कोकोनट केक. वनीला केक किससे बड़ा है, कोकोनट केक से बड़ा है. एंड द चॉकलेट केक इज लार्जर देन द वनीला केक, और चॉकलेट केक जो है वो किससे बड़ा है, वो वनीला केक से बड़ा है. ठीक है, ठीक है, देन द वनीला केक बट स्मॉलर देन द मैंगो केक, मगर किससे स्मॉलर है, मैंगो केक से स्मॉलर है. ठीक है, तो
विच ऑफ द फॉलोइंग इज द करेक्ट ऑर्डर ऑफ द केक फ्रॉम द लार्जेस्ट। अब आपको बताना है कि सबसे बड़ा केक कौन सा है, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा और फिर उससे छोटा, ठीक है। तो आई रीड माई क्वेश्चन अगेन। द वनीला केक इज लार्जर देन द कोकोनट केक। द चॉकलेट केक इज लार्जर देन द वनीला केक। ठीक, हाँ, द चॉकलेट केक इज लार्जर देन द वनीला केक बट स्मॉलर देन द मैंगो केक। ठीक है, तो विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट ऑर्डर। यस, विद फुल कॉन्सेंट्रेशन के साथ सोचिए कि वॉट इज द करेक्ट सीक्वेंस, क्या करेक्ट सीक्वेंस है, सही सीक्वेंस है कि क्या हुआ। द वनीला केक इज लार्जर देन द कोकोनट केक, द चॉकलेट केक इज लार्जर देन द वनीला केक बट स्मॉलर देन द मैंगो केक। तो विच ऑफ द फॉलोइंग इज द करेक्ट ऑर्डर ऑफ केक्स। यस, टिक टिक फाइव, टिक टिक फोर, टिक टिक थ्री, टिक टिक टू एंड टिक टिक वन। एंड द करेक्ट आंसर इज डी, इट्स मैंगो, chocolate, vanilla and coconut. Now, the vanilla cake is larger than the coconut cake. इन्होंने बताया कि vanilla cake किससे बड़ा है, coconut cake से बड़ा है, ठीक। The chocolate cake is larger than the vanilla cake but smaller than the mango cake. कि chocolate cake जो है वो vanilla cake से तो बड़ा है but किससे छोटा है, mango cake से छोटा है। तो फिर क्या हुआ, जब वनीला केक से बड़ा है और मैंगो केक से छोटा है तो मतलब सबसे बड़ा केक कौन सा हुआ, हमारा मैंगो केक हुआ। मैंगो केक के बाद हमारा चॉकलेट केक हुआ। फिर द वनीला केक इज़ लार्जर देन द कोकोनट, और वनीला केक किससे बड़ा है, कोकोनट से बड़ा है। तो अब हमारा आ गया वनीला और लास्ट में क्या आ गया, हमारा कोकोनट। सो द करेक्ट आंसर इज डी, मैंगो, चॉकलेट, वनीला एंड कोकोनट। ओके, नाउ ऑल ऑफ यू हैव एंजॉयड दिस क्विज, सबने एंजॉय किया इस क्विज में, मज़ा आया सबको, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आते हैं ना। ओके, आप लोग भी बेटा ऐसे क्वेश्चन सर्च करके उसको सॉल्व किया करिए, जिससे आपका माइंड क्या होगा, बहुत शार्प होगा। ब्रेन गेम हम लोग इसीलिए प्ले करवाते हैं बेटा, ताकि आप लोग का माइंड बहुत शार्प हो और प्रेजेंस ऑफ माइंड आपका चेक किया जा सके, ठीक है, कि आप कितना क्विकली किसी चीज़ को कैच करके उसका आंसर देते हो, ठीक है। सो ऑल ऑफ यू डू प्रैक्टिस, ओके, आप इसके क्वेश्चंस और सर्च करके उनकी प्रैक्टिस करिए, ठीक है, ताकि ये आपको जब आप लोग आगे कंपटीशन वगैरह दोगे उसमें भी आपको ये बहुत हेल्प करेंगे। ओके, सो नाउ बाय बाय, सी यू अगेन।